राजकीय राजकारणिगळु देश केंद्र राज्य क्षेत्र होराट समाज सेवे सत्य श्रद्धे निष्ठे स्नेह स्पंदने काळजी आदर्श आसक्ति आलोचने आत्मविश्वास प्रामाणिकते दक्षते व्यवस्थे अव्यवस्थे चिंतने अभिवृद्धि नडे नुडि ಏಳು ಬೀಳು ಭೂತ ವರ್ತಮಾನ ಭವಿಷ್ಯ ಇವೆಲ್ಲ ಮಹತ್ವಪೂರ್ಣ ರಾಜಕೀಯ ವಿಷಯಗಳೊಂದಿಗೆ ನಿಮ್ಮೆಲ್ಲರ ಸಮ್ಮುಖದಲ್ಲಿ ನಮ್ಮ ದೇಶದ ಒಂದು ಕ್ಷೇತ್ರದ ಜನಪ್ರತಿನಿಧಿಯ ಜನ ನಾಯಕರ ರಾಜಕೀಯತರ ಜೀವನ ಹಾಗೂ ಅವರ ಉನ್ನತ ಸಾಮಾಜಿಕ ವ್ಯವಸ್ಥೆಗಾಗಿ ಪಡೆದಿರುವಂತ ಹಾಗೂ ಪಡೆಯುತ್ತಿರುವಂತ ಶ್ರಮ ಅವರ ಕೆಲಸ ಕಾರ್ಯಗಳನ್ನು ಗುರುತಿಸಿ ಗಮನಿಸಿ ಅವೆಲ್ಲವನ್ನು ನಿಮ್ಮ ಮುಂದೆ ತರುವುದು ನಮ್ಮ ನ್ಯಾಷನಲ್ ಪೊಲಿಟಿಕ್ ಸೋಶಿಯಲ್ ಮೀಡಿಯಾದ ಮೂಲ ಉದ್ದೇಶ ನಮ್ಮ ಇವತ್ತಿನ ಸಂದರ್ಶನದಲ್ಲಿ ಶಹಬಾದ್ ತಾಲ್ಲೂಕು ಪಂಕೂರ್ ಗ್ರಾಮ ಪಂಚಾಯಿತಿ ಮಾಜಿ ಸದಸ್ಯರು ಹಾಗೂ ಮುಂಬರುವ ಜಿಲ್ಲಾ ಪಂಚಾಯಿತಿ ಚುನಾವಣೆ ಒಂದು ವೇಳೆ ಅಲ್ಪಸಂಖ್ಯಾತರ ಮೀಸಲಾತಿ ಬಂದ್ರೆ ರಾಷ್ಟ್ರೀಯ ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ಪಕ್ಷದಿಂದ ಪ್ರಬಲ ಟಿಕೆಟ್ ಆಕಾಂಕ್ಷಿ ಹಾಗೂ ಸುಮಾರು ಒಂದು 15 ವರ್ಷಗಳಿಂದ ಸಕ್ರಿಯ ಸಾಮಾಜಿಕ ಚಟುವಟಿಕೆಗಳಲ್ಲಿ ಸಕ್ರಿಯ ರಾಜಕಾರಣದಲ್ಲಿ ತಮ್ಮನ್ನು ತಾವು ತೊಡಗಿಸಿಕೊಂಡು ಜನರ ಸೇವೆ ಜನಾರ್ದನ ಸೇವೆ ಎಂದು ಅರಿತು ಸಕ್ರಿಯವಾಗಿ ರಾಜಕಾರಣದಲ್ಲಿ ತಮ್ಮನ್ನು ತಾವು ತೊಡಗಿಸಿಕೊಂಡು ಬಂದಿರತಕ್ಕಂತ ಈ ಭಾಗದ ಯುವ ನಾಯಕರು ಆದಂತ ಮಾನ್ಯ ಮುಜಾಹಿದ್ ಹುಸೇನ್ ಸರ್ ನಮ್ಮ ಉಪಸ್ಥಿತಿಯಲ್ಲಿ ಇದ್ದಾರೆ ಇವರಿಗೆ ನಮ್ಮ politicians in day.com at social media ಪ್ರವಾಗಿ ಹಾರ್ದಿಕ ಸ್ವಾಗತ ವೆಲ್ಕಮ್ ಟು ಯು ಸರ್ सर मोदलने तम परिचय नम वीक्षक सर इंट्रोड्यूस युवर सर सर एल जन नमस्कार बेसिकली नमूर बंकूर विलेज चितापुर तालूका इवत शाबाद आगे सर ना एजुकेशन ग्रेजुएशन आदमे नमद एलएलबी ना कॉलेज दाखले आगे आदमे स्वल्प नमद इष्ट ऐन ना स्वल्प जन सेवा सोशल वर्क याक नम सोसाइटी नम फ्रेंडशिप नम सीनियर लीडर्स एला जो ना यले प्रोग्राम ये संघटने केस ना भाग आगे सो इसके लिए उसका बाद में थोड़ा मेरा जैसे ही एलएलबी पढ़ने का स्टार्ट हो गया देन आई रियलाइज दैट आई शुड बी इन ए सोशल वर्क तो उसका बाद में एक 15 साल से मैं सोशल वर्क में था ग्राम पंचायत इलेक्शन भी कॉन्टेस्ट किया उसमें बहुत अच्छा लीड से जीत के आया आने के बाद में 5 साल ग्राम पंचायत मेंबर बन के सेवा किया उसके बाद में हमारे साथी सल्प आदमी लोग मेरे को इनक्रेज किए कि जिला पंचायत कॉन्टेस्ट करो अच्छा रहता बंकूर क्षेत्र बहुत बड़ा क्षेत्र है उसके बाद में फिर मैं जेडीएस से जेडपी का टिकट मिला थोड़ा गड़बड़ था हमारे पास भी थोड़ा आदमी लोग का सपोर्ट ज़्यादा था नहीं करना कॉन्टेस्ट कांग्रेस में ट्राई करेंगे हमारा फोर फादर सब कांग्रेस से है तो आ टाइम स्वल्प अब मिसमैनेजमेंट हेड़ी गड़बड़ आगे से ना टिकट तोड़ जे डी एस दैट उसके बाद में 3800 तक वोट मिला मेरे को उसके अंदर चलो ठीक है मेरा फर्स्ट इलेक्शन था जिला पंचायत इतना वोट डाला गांव वाला मेरा कॉन्स्टिट्यूंसी का लॉस ये मेरे लिए बहुत बहुत खुशी का बात है मैं आपके माध्यम से सबका कई जोड़े से अंदर के धन्यवाद हेते रहे ना ओके सर वन थिंग हु इज योर पॉलिटिकल आइकॉन राइट नाउ और यू मे से फॉर लॉन्ग लास्ट 15 टू 20 इयर्स माय नेबरिंग पर्सन इज देयर मिस्टर शंबसा पद्धना हु इज द करंटली ग्राम पंचायत मेंबर एज वेल एज ही हैज 6 टाइम served as a gram panchayat member and now he is a gram chairman okay so he is the person he is my idol who has given me the way
But unfortunately, for as I told you, 15-16, due to some, sometime a person get into aggressive behavior. Okay. I joined the JDS. Then I contest the ZP election. So it was a very good experience for me contesting the election. Okay. And I have gained the margin of votes of 3,800. Last time, are you contested in JDS party as a ZP Jilla Panchayat election? So that time, what kinds of things are you learning? So actually, when I was a Gram Panchayat member, I realized myself that Gram Panchayat level mein thoda sa level ka budget hai, where I cannot satisfy each and every requirement of my village. So I realized that I should go for some upper step, that is Jilla Panchayat. Okay. So when I went there, I contest the election. I lose the election also, okay, with some margin of vote. Then I realized Congress party is the good platform, as we have our leaders there, like Mallikarjun Kharge sahab and Priyank Kharge sahab. Of course, you all are aware, Priyanka Kharge sir is the youth icon. Okay. Well educated, well qualified person. Okay. Priyanka sahab ka ek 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 educated chaitra hai. Educated chaitra hai aur wo development ke liye kaam karte hain. Unke paas koi jati bhav kuch nahi hai. Koi bada chota aadmi nahi hai. तो इसीलिए उनका जैसे बताया हमारे मार्गदर्शक लोग जो भी थे, उन्होंने भी बोले कि जब तुमको इतना सेवा करने का इतना चिंता है तो आप एक सही प्लेटफॉर्म पे आओ. चलो ठीक है, वो टाइम तुम जल्दबाजी में करे, अभी आओ हमारे साथ ज्वाइन हो जाओ, प्रियंक साहब के साथ ज्वाइन हो जाओ, हमारे टीम के साथ जाओ. बड़ी फैमिली है, बड़ा बॉडी है, समटाइम टिकट देने के लिए लेने के लिए एक किस्म का एक माहौल बन जाता है वहाँ पर. समटाइम यू वोंट गेट द टिकट. So you join the Congress, then I joined the Congress. So last two MP elections, two MLA elections, and by the help of all my colleagues, हमारे साथीदारों के मदद से हम लोग हर election में challenging 1100 से 1200 तक vote lead दिए. Okay, Congress party. Congress party के. सर जहाँ तक बात है कि आपने कहा कि ग्राम पंचायत में इतना डेवलपमेंट नहीं कर सकते, तो एक बार आपने चुनाव भी लड़ा, तो उसका थोड़ा कुछ जीडीएस पार्टी से लड़े और थोड़े मार्जिन से, ज़्यादा मार्जिन से आप हार भी गए, लेकिन आपने खुद को अपने आप को हार नहीं माना, फिर भी कांग्रेस पार्टी में आके कांग्रेस के ऑनरेबल जो अभी के जो MLA साहब हैं या मिनिस्टर हैं उनकी डेवलपमेंट वर्क को देख के आपने कंटिन्यू किया. तो मुझे एक चीज बताइए, ये जो जेडपी क्षेत्र में आपके जो जिला पंचायती कॉन्स्टिट्यूएंसी है उसके बारे में आपको कितना नॉलेज है, क्या जानते हो क्षेत्र के बारे में, कितनी पंचायतियाँ आती है, कहाँ क्या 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 चीज़ों की जरूरत है, क्या रिक्वायरमेंट है, इसके बारे में कितना नॉलेज है? ये जो हमारा कॉन्स्टिट्यूएंसी है बंकुर कॉन्स्टिट्यूएंसी, इसमें चार ग्राम पंचायत. ओके. बंकुर ग्राम पंचायत, मरतुर पंचायत, तोछड़ी पंचायत और फुलगुंडा पंचायत. और यहाँ पर जो हमारा जो क्षेत्र है, यहाँ पर क्या है, आपको मैं ये नहीं कहूँगा कि अंडर डेवलप है, सराउंडिंग के एरिया के हिसाब से देखें तो यहाँ पर डेवलपमेंट का काम पहले भी हुआ है और अभी भी हो रहा है. और ज़्यादातर हमारे पास क्या है, लेबर क्लास वर्कर्स है यहाँ पर. ओके. जो फील्ड में काम करते हैं या तो पत्थर का खनी में उसमें काम, तो यहाँ पर हम लोग को नया रोजगार का सख्त ज़रूरत है. उसके लिए हम मिनिस्टर साहब के साथ में, अभी जो कायम जो मिनिस्टर साहब हैं, प्रेम खड़गे साहब हैं और हमारे मल्लिकार्जुन खड़गे साहब हैं, उनका पास हमारा रेगुलर अप्रोच है. और अभी ये जो मेरा जो 10 साल का जो कांग्रेस पार्टी के साथ एक्सपीरियंस है, हमारा पास जो जो चीज़ का ज़रूरत था, दे हैव फुलफिल्ड 99% दे हैव फुलफिल्ड अवर रिक्वायरमेंट्स. ये बात शायद कोई डिनाई नहीं कर सकता है. प्रियांक खड़गे साहब का MLA कॉन्स्टिट्यूएंसी में चितापुर क्षेत्र में बंकुर तालुका में हमारे पास जो जो रिक्वायरमेंट था, CC रोड होने दो, OST टैंक होने दो या तुम्हारा ड्रेनेज सिस्टम होने दो, पानी का सहूलत होने दो, मैं ये नहीं बोलता 100% हो गया है,
लेकिन मैक्सिमम मैक्सिमम दे हैव फुलफिल अवर रिक्वायरमेंट्स। ये मैं बहुत फखर से ये बात बोल सकता हूँ। अगर कोई है अगर नहीं हो गया बोलते तो आई कैन फेस देम चैलेंजिंग कम ऑन द डिपेंड आई कैन प्रूव व्हाट द थिंग्स हैज बीन डन इन द भंकुर विलेज इन चित्तापुर कॉन्स्टिट्यूएंसी सिंस लास्ट 10 इयर्स। इफ यू हैव अ टाइम आई कैन ब्रीफ यू द वर्क व्हाट दैट हैज बीन डन फ्रॉम बीटी रोड टू सीसी रोड ओवर एचटी टैंक्स वाटर प्रॉब्लम सीवरेज सिस्टम। सो वी आर सेटिस्फाइड विद द वर्क व्हाट द कांग्रेस पार्टी हैज डन टिल नाउ। Okay, sir, what do you think about what is the difference between as a social work as a politician? Very good question, sir. Mm-hmm. I really appreciate this. Mm-hmm. ये आपका सवाल बहुत पसंद आया मुझे। Social worker is not social work कुछ अलग नहीं है political work से। First step is the social work, जो आप अपना एक संगठन अपना आदमी लोग के साथ independent आप काम करते रहते हैं। लेकिन जब आपके ऊपर एक अपर हैंड जब रहेगा आपका सर दैट्स अ पॉलिटिकल पावर, ये आपके लिए काम करने के लिए बहुत आसान होता है। और सोशल वर्कर पॉलिटिकल बिहेवियर के लिए चाहिए और पॉलिटिकल के लिए सोशल वर्कर भी चाहिए, दोनों चीज पैरेलल में चलना बहुत जरूरी है। दोनों चीज चलना जरूरी है। जरूर जरूरी सर। जैसे कि डॉक्टर मल्लिकार्जुन खड़गे साहब जो ऑल इंडिया कांग्रेस के जब लीडर बने तो आपने कांग्रेस पार्टी की दो स्टेट का इलेक्शन जीता, एक कर्नाटका और एक तेलंगाना। तो कर्नाटका में जो गारंटी दी गई है उसकी वजह से ज़्यादा डेवलपमेंट वर्क नहीं हो रहा है ऐसा बीजेपी का कहना है, तो इसके बारे में आप क्या कहेंगे? सर बीजेपी का एक पॉलिटिकल एजेंडा मैं आपको बताना चाहता हूँ। एक होता है नेगेटिव पॉलिटिक्स, एक होता है पॉजिटिव पॉलिटिक्स। आप सामने वाला को बदनाम करने के लिए कुछ भी एक नेगेटिव एजेंडा पकड़ के उसको प्रोपोगंडा करना ये गलत बात है। जब एक सरकार बनती है इट विल टेक सम टाइम टू गेट स्टेबलाइज। और ये जो गारंटी दिया है ये कोई मामूली गारंटी नहीं है। ये गारंटी देने के लिए सिद्धरामैया सरकार और पार्टी प्रेसिडेंट डी के शिवकुमार और मिनिस्टर साहब प्रियंका खड़गे साहब दे आर वेल प्रिपेयर्ड वेल प्लान्ड एजुकेटेड। एक विजन रखे इसको लाया है और उसको इम्प्लीमेंट भी किया है और डेवलपमेंट वर्क। हाँ शुरुआती टाइम में थोड़ा गारंटी वजह से थोड़ा वो लोग बिजी थे इसीलिए रेस्पॉन्स नहीं दे सके उसको इम्प्लीमेंट नहीं कर सके, बट लास्ट सिक्स मंथ्स एवरीथिंग हैज बीन सेटल्ड और डेवलपमेंट वर्क भी हो रहा है और आपका गारंटीज भी फुलफिल हो रहा है और हम आशा करते हैं कि आने वाले दिनों में भी ये पूरे गारंटी के साथ डेवलपमेंट वर्क भी चलता रहेगा। ಸರ್ ಈಗ ಪಕ್ಷದಲ್ಲಿ ತಾವು ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ಪಾರ್ಟಿಗೆ ಸೇರಿದ ನಂತರ ಏನ್ ಕಾಂಟ್ರಿಬ್ಯೂಷನ್ ತಂದಿದೆ ಪಕ್ಷದಲ್ಲಿ, ಮತ್ತೆ ಬರುವಂತ ಜಿಲ್ಲಾ ಪಂಚಾಯತಿ ಚುನಾವಣೆಗೆ ಪಕ್ಷ ತಮ್ಮನ್ನೇ ಯಾಕೆ ಕನ್ಸಿಡರ್ ಮಾಡಬೇಕು? ಒಂದ್ ವೇಳೆ ಅಲ್ಪಸಂಖ್ಯಾತರ ಮೀಸಲಾತಿ ಬಂದ್ರೆ ಮೈನಾರಿಟಿ ಮೀಸಲಾತಿ ಬಂದ್ರೆ ಪಕ್ಷ ನಿಮ್ಮನ್ನೇ ಟಿಕೆಟ್ ಯಾಕೆ ಕೊಡಬೇಕು? ಇದಕ್ಕೆ ಮುಖ್ಯ ಕಾರಣ ಏನು ಹೇಳಲು ಇಷ್ಟಪಡ್ತೀರಿ? ಸರ್ ಇದು ಉತ್ತರ ನಾವು ಕೊಡ್ಬೇಕಂದ್ರೆ ನಾ ಕೊಡ್ತೀನಿ, ಅದು ಅದು ಬಗ್ಗೆ ಏನು ವಿಷಯ ಇಲ್ಲ. ನಮ್ಮ ಜನರಿಗೆ ನೀವು ಕೇಳಬೇಕಿದೆ ವಿಷಯ. ತುಮ ಹಮಾರ ಟೌನ್ ಮೇ ಜೊ ಆದ್ಮಿ ಲೋಗ್ ಹೇ ಗಾಂವ್ ಮೇ ಉನ್ಸೆ ಪೂಚೋ ಯೇ ಸವಾಲ್ ಕೆ ಮುಜಾಹಿದ್ ಹುಸೇನ್ ಕೋ ಜಿಲ್ಲಾ ಪಂಚಾಯತ್ ಟಿಕೆಟ್ ಕ್ಯೋ ದೇನಾ? ತೋ ಠೀಕ್ ಹೇ ಮೈ ಆಪ್ಕೆ ಸಾಥ್ ಜವಾಬ್ ಭೀ ದೇತಾ ಹೂನ್. ಆಸ್ ಎ ಬೀಯಿಂಗ್ ಎ ಲೋಕಲ್ ಕ್ಯಾಂಡಿಡೇಟ್ ಫ್ರಮ್ ದ ಭಂಕುರ್ ವಿಲೇಜ್, ಭಂಕುರ್ ವಿಲೇಜ್ ಮೇ 20 ಸಾಲ 25 ಸಾಲ ಪಹಲೆ ತಕ್ ಆಜ್ ತಕ್ ಬ್ಯಾಕ್ವರ್ಡ್ ಕಮ್ಯುನಿಟಿ ಮೇ ಜೆಡ್ಪಿ ಟಿಕೆಟ್ ನಹೀ ದಿಯಾ ಗಯಾ. एक दिया गया था हमारे मल्लिकार्जुन पुजारी साहब को, वो मेरे ख्याल से 20 साल या 25 साल हो गया। तो हमारा क्या ख्वाहिश है, लोकल कैंडिडेट को जेडपी टिकट देना। और एक बात सर, अब यहाँ पर रहने के बाद में जब मेरा कंसल्टी ऐसा नया तो नहीं हूँ मैं आदमी को, पिछली बार मैं कंटेस्ट किया हूँ, सबका प्रॉब्लम क्या है अप्रोच किया हूँ, उसका बाद में मैक्सिमम जो कर सकते हैं वो करें हैं। अभी जो कुछ बाकी है अगर मेरे को टिकट मिलता है तो मैं सबको निराशा नहीं करूंगा, सबको मेरी सेवा से उनको प्रभावित करूंगा, ना ಎಲ್ಲ ಜನರಿಗೆ ಸ್ಯಾಟಿಸ್ಫೈ ಮಾಡಬೇಕು ಅಂದ್ರೆ ನಮ್ಮ ಉದ್ದೇಶದ. ಯಾಕಂದ್ರೆ ಸರ್ ಮೈ ನಯಾ ನಹೀ ಹೂನ್ ಉಸ್ಕೆ ಲಿಯೆ, ಮುಜೆ ಮಾಲೂಮ್ ಹೈ ಕಿ ಹರ್ ಗಾಂವ್ ಮೇ ಹರ್ ಗ್ರಾಮ ಪಂಚಾಯತ್ ಮೇ ಕ್ಯಾ ಪ್ರಾಬ್ಲಮ್ ಹೈ, ಮೇರೆ ಲಿಯೆ ಈಜಿ ಆಕ್ಸೆಸ್ ಹೋಗಾ ಔರ್ ಈಜಿ ಸೊಲ್ಯೂಷನ್ ಭೀ ರಹೇಗಾ ಮೇರೆ ಪಾಸ್, ಬಿಕಾಸ್ ಐ ಆಮ್ ಪ್ರಿಪೇರ್ಡ್ ಫಾರ್ ದಿಸ್. ಮೈ ಪಹಲೆ ಸೇ ಅಪ್ನಿ ತಯಾರಿ ಕರ್ಕೆ ರಖಾ ಹೂನ್ ಕಿ ಮುಜೆ ಕ್ಯಾ ಕರ್ನಾ ಹೈ,
मुझे क्या करना है नहीं मालूम, मुझे मालूम है क्या करना है। नया कोई आदमी आता है दूसरे क्षेत्र का आता है तो उसे समझने के लिए 2-3 साल जाएंगे, तो ये मेरा वैसा नहीं है, मैं जानता हूँ क्या तकलीफ है और उसको जल्द से जल्द और आसानी से मैं ये प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकता हूँ मेरे क्षेत्र का। सर इन दिस व्हाट सोशल सर्विसेज यू डन इन पेंडेमिक सिचुएशन कोरोना? सर पेंडेमिक कोरोना फर्स्ट 2019 सेकेंड 2021 सर मैं नहीं बोलना चाहता हूँ लेकिन जब आप पूछे तो बोल ही देता हूँ। एक पेंडेमिक ऐसा आया रमजान में भी आया, उस रमजान में 11 पेशेंट को इसमें हमारे एमएस की मिल में खयू पटेल साहब का हॉस्पिटल था वहां पर 11 आदमी लोग को मैं एडमिट किया हूँ, जिसमें से 10 आदमी लोग अच्छे हो गए, एक आदमी का देहांत हो गया, मैं नाम नहीं बोलना चाहता मैं। और उस दिन मैं 11 आदमी होने के बाद में मेरे को मेरे दोस्त लोग का फैमिली लोग का फोन आता था, रमजान में है आपका इम्यून सिस्टम डाउन होता है, आप है ना ये सोशल सर्विस थोड़ी देर के रुका दो। आज मुझे आप पूछ सकते हैं मैं उस सर्विस में लोगों को अनाज भी पहुंचाया हूँ, घर पे दौखने को भी पहुंचाया हूँ मैं, और दौखने का सर्विस भी मेरे को हो गया है। आई वन सेकेंड थैंक प्रियंक खरगे सर जो मेरे को हॉस्पिटल में पेशेंट्स को एडमिट करने के लिए हेल्प किए हैं। आई विल प्राउड टू से ही इज द पर्सन हु हैज आंसर्ड मी द फोन मॉर्निंग 5:30 AM इन पैंडेमिक ड्यूरिंग कोविड 2019 5:30 को फोन उठा के सर ऐसा रेमडेसिविर इंजेक्शन नहीं मिल रहा है, क्या करना है हमको अर्जेंट चाहिए, उसका बाद में बोल के गुलबर्गा में व्यवस्था कराए वो, उसके बाद में उनका रिकमेंडेशन से ESI हॉस्पिटल फुल, गेम्स हॉस्पिटल फुल होने के बाद में ये खयू पटेल साहब का हॉस्पिटल अवेलेबल होने की वजह से उनका रिकमेंडेशन से मेरे को वो हॉस्पिटल में 11 पेशेंट को मेरे हाथ से में एडमिट कराया सर। मतलब इस काम को लेके आप अपने आप को सेटिस्फाइड मानते हो? वेरी गुड सर, आई एम वेरी मच सेटिस्फाइड दैट के ऊपर वाला का आशीर्वाद से हमारे लोग का सहयोग से इतना मैं सर्विस दे चुका हूँ। ओके व्हाट क्वालिटी शुड हैव एज अ पॉलिटिशियन? सर आई प्रिफर सामान्य मनुष्य बेकरी सर, बट सिंपल पर्सन, नो ऐसा ना ಈಗ ಪೊಲಿಟಿಕಲ್ ಲೀಡರ್ ಆಗಿದೆ ಅಂದ್ರೆ ಸ್ವಲ್ಪ ಗಮನ ಬರಬೇಕು ಮತ್ತೆ ಎಲ್ಲರಿಗೆ ಏ ನೀವೇನಪ್ಪ ನೀವೇನದ ಈ ತರ ಬರಬೇಕು ಸರ್, ತುಮ್ ಏಕ್ ಪಬ್ಲಿಕ್ ಸರ್ವೆಂಟ್ ಏ ಯು ಬಿ ಆಸ್ ಎ ಪಬ್ಲಿಕ್ ದಟ್ಸ್ ಇಟ್ ದ ಪೊಲಿಟಿಕಲ್ ಆಸ್ ಪರ್ ಮೈ ಐ ಕ್ಯಾನ್ ಅಬ್ರಿವೇಟ್ ಪೊಲಿಟಿಕ್ಸ್ ಯು ಆರ್ ಎ ಸಿಂಪಲ್ ಮ್ಯಾನ್ ಅಂಡ್ ಸಿಂಪಲ್ ಮ್ಯಾನ್ ಹ್ಯಾಸ್ ಮೇಕ್ ಯು ದ ಲೀಡರ್ ಮೇಕ್ ಯು ದ ಪೊಲಿಟಿಕ್ಸ್ ದಿಸ್ ಇಸ್ ಯುವರ್ ಒಪಿನಿಯನ್ ಮೈ ಒಪಿನಿಯನ್ ಸಿಂಪಲ್ ಮ್ಯಾನ್ ಮೇಕ್ಸ್ ಎ ಸಿಂಪಲ್ ಲೀಡರ್ So leader should be a simple and be the connectivity with the people. लोग तुमको आने के लिए पूछने के लिए डरना नहीं चाहिए। Okay. वो लोग खुशी से आपको मिलना चाहिए आके। ये मेरा मानना है। सर इका ताऊ कुड़ा वंदु LLB degree ना परशु मारी degree मतलब दर जुते के वंदु कानूनों को तो भी ये ना कुड़ा तो कुड़ा आगे degree मतलब वंदु वेले well educated आगे degree. ಒಂದು ರಾಜ್ಯ ರಾಷ್ಟ್ರ ವ್ಯಕ್ತಿಗತ ಉನ್ನತೀಕರಣ ಕಾಣಬೇಕಾದ್ರೆ ಶಿಕ್ಷಣದ ಪಾತ್ರ ಬಹಳ ಮಹತ್ವದ್ದು. ಈಗ ಶೈಕ್ಷಣಿಕವಾಗಿ ತಮ್ಮ ಜಿಲ್ಲಾ ಪಂಚಾಯತಿ ಕ್ಷೇತ್ರದಲ್ಲಿ ಏನು ಕುಂದುಕೊರತೆಗಳಿದೆ ಮತ್ತೆ ಮಾನ್ಯ ಸಚಿವರು ಶೈಕ್ಷಣಿಕವಾಗಿ ಬದಲಾವಣೆ ತರುವ ನಿಟ್ಟಿನಲ್ಲಿ ಯಾವೆಲ್ಲ ಪ್ರಯತ್ನಗಳು ಇಲ್ಲಿಯವರೆಗೆ ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ ಅಂತ ತಾವು ಹೇಳಲು ಇಷ್ಟಪಡ್ತೇನೆ. ಸರ್ ಯಾವಾಗಲೂ ಸಮಾಜ ಮತ್ತು ನಿಮ್ಮ ಲೋಕಲ್ ಸೊಸೈಟಿ ಡೆವಲಪ್ ಆಗಬೇಕಂದ್ರೆ ಫಸ್ಟ್ ಎಜುಕೇಷನ್ ಪ್ರಿಫರೆನ್ಸ್ ಆಗಬೇಕು ಸರ್, ಫಸ್ಟ್ ಎಜುಕೇಷನ್ ಆಗಬೇಕು. ನೀವು ದೊಡ್ಡ ಕೊಡಬೇಡ್ರಿ, ಎಜುಕೇಷನ್ ಕೊಡ್ರಿ. ಮತ್ತೆ ಎಜುಕೇಷನ್ ಸಿಕ್ಕಿದಾದ್ಮೇಲೆ ಅವರಿಗೆ ಜಾಬ್ ಸಿಗ್ತದೆ. ಅವ್ರ ಉಸ್ಕೆಲಿ ಹಮಾರ ಸಚಿವರು ಪ್ರಿಯಾಂಕ್ ಖರ್ಗೆ ಸಾಹಬ್ನೆ ಎಜುಕೇಷನ್ ಕೆ ಲಿಯೆ ಲೈಬ್ರರಿ ಹರ್ ಪಂಚಾಯತ್ ಮೇ ಹರ್ ಗಾಂವ್ ಮೇ ಬನಾನೆ ಕಾ ನಿರ್ಣಯ ಲಿಯಾ ಹೈ, ಉಸ್ಕೋ ಹಮಾರ ಗಾಂವ್ ಮೇ ಆಲ್ರೆಡಿ ಇಂಪ್ಲಿಮೆಂಟ್ ಭೀ ಕಿಯಾ ಹೈ, ಲಾಸ್ಟ್ ವೀಕ್ ಉಸ್ಕಾ ಉದ್ಘಾಟನ್ ಭೀ ಕಿಯಾ ಹೈ, बिल्डिंग भी बन गया है, बुक्स भी आ गए हैं, और जितना भी हमारा गरीब है अल्पसंख्यक लोग हैं स्टूडेंट्स हैं उनके बनने उनके रहने के लिए उनको सुविधाएं के लिए हॉस्टल का व्यवस्था भी किया. ओके और लेट मी फिनिश. और हर स्कूल को
अब हमारे पास बंकुर कॉन्स्टिट्यूएंसी हो या मर्तूर हो या होमगुंडा हो या कंसोली हो, रेगुलर गवर्नमेंट स्कूल का मेंटेनेंस और वहाँ का सर्विस के ऊपर हमारा सुपरविजन कंटिन्यू है। ओके सर, ईग ರಾಜಕಾರಣ ಅಂತಂದ್ರೆ ಒಂದು ಅಭಿವೃದ್ಧಿ ಆಧಾರಿತ ರಾಜಕಾರಣ ಆಗ್ಬೇಕು, ತತ್ವ ಸಿದ್ಧಾಂತದ ರಾಜಕಾರಣ ಆಗ್ಬೇಕು, ಮತ್ತೆ ಸಂವಿಧಾನ ಆಧಾರಿತ ರಾಜಕಾರಣ ಆಗ್ಬೇಕು. ಈಗಿನ ಒಂದು ರಾಜಕೀಯ ನಾಯಕರುಗಳಿಗೆ ಒಂದು ಪಕ್ಷನಿಷ್ಠೆ ಅನ್ನೋದಿಲ್ಲ, ಇನ್ನೊಂದು ಮತ್ತೆ ಬಂಡವಾಳ ಹಾಕಿ ಬಂಡವಾಳ ತೆಗೆಯುವಂತ ವ್ಯವಸ್ಥೆಗೆ ರಾಜಕಾರಣ ಬಂದ್ಬಿಟ್ಟಿದೆ. ಇದರ ಬಗ್ಗೆ ತಮ್ಮ ಅಭಿಪ್ರಾಯ ಏನಿದೆ ಸರ್? ಪಾಲಿಟಿಕ್ಸ್ is not for the career. Let me make you one point clear. Yavagulu politics nim swanta labake illa idu first artha bekri. Politics is for the public servant. You are a public servant and you should look for the public. Aap aadmi ka seva ke liye chune gaye hain, aap aadmi ka seva ke liye kya kar sakta hai uske liye karna. Apna swanta benefit ke liye agar aap karna bole to you are not the political leader. Aur aisa aadmi log ko jeet ke lana bhi nahi chahiye sir. आज एक आदमी है कुछ पैसा खर्चा कर रहा है, चलो पॉलिटिक्स में डालेंगे, लीडर बनेंगे, फिर बाद में उसी से हम पैसा कमाएंगे, बोलो तो इट्स नॉट ए पॉलिटिक्स. और इस तरह का पॉलिटिक्स को हम हेंगे या हमारा पार्टी का सिद्धांत है, ऐसा पॉलिटिकल को हम सपोर्ट नहीं करते. हमको ग्राउंड वर्क करने का आदमी चाहिए और ग्राउंड से हमारे पब्लिक का सेवा करना चाहिए. सर, ये जो आपका बंकूर जेडपी कॉन्स्टिट्यूएंसी है उसमें मतलब हर कम्युनिटी के लोगों के साथ आपका रिलेशन कैसा है? इससे पहले आपने क्या क्या सेवा की है वहाँ पे सोशल वर्क देखा जाए तो? सर, मेरा जो वेन नमद ग्राम पंचायत मेंबर आगे मेले नम वार्ड मत सतमुत वार्ड ना सी सी रोड ಮತ್ತು ಡ್ರೈನ್ ಮತ್ತು ಬೋರ್ವೆಲ್ ಎಲ್ಲ ವ್ಯವಸ್ಥೆ ಮಾಡಿದ್ದೀವಿ ಸರ್. ನಮ್ಮದು ವಾರ್ಡ್ ನಂಬರ್ 6 ಬರ್ತದೆ, ನಮ್ಗೆ ಇವಾಗ ನಾನು ಎಲೆಕ್ಷನ್ ಕಾಂಟೆಸ್ಟ್ ಮಾಡಿದೆ, ಅಲ್ಲಿ 99% ಕೆಲಸ ಆಗಿದೆ ಸರ್. ಸರ್, ನೀರಿನ ವ್ಯವಸ್ಥೆ ಕಡಿಮೆ ಅಲ್ಲ, ವಾಪರ್ ಪಾನಿ ಕಾ ಪ್ರಾಬ್ಲಮ್ ಥೋಡಾ ಇದೆ, ಅದ ನೀ ಹೇ ಬಿಕಾಸ್ ದೇರ್ ಈಸ್ ಎ ನೋ ಅಂಡರ್ ಗ್ರೌಂಡ್ ವಾಟರ್ ರಿಸೋರ್ಸ್, ಇಟ್ ಇಸ್ ಕಂಪ್ಲೀಟ್ ಡಿಪೆಂಡಬಲ್ ಆನ್ ದ ರಿವರ್ ಸೋರ್ಸ್. ತೋ ಸರ್, ಕಭಿ ಸಮ್ಮರ್ ಮೇ ಯಾ ಕಭಿ ಜೊ ಥೋಡಾ ತಕ್ಲೀಫ್ ಹೋತಾ ಹೈ ಉಸ್ಕೆ ಲಿಯೆ ಭೀ और एक ओएसटी सैंक्शन किया है, अभी उसका काम चल रहा है, आप चल के देख सकते हैं. ओके, अभी कैटेगरी तो डिसाइड नहीं हुआ है, अगर मान लीजिए कि कैटेगरी आपकी आती है, आपको भी एज ए कैंडिडेट करके आपको डिक्लेयर भी किया जाता है, तो आपके मन में जो आपकी कंसिस्टेंसी के लेके क्या ब्लूप्रिंट है सर आपके दिमाग में, क्या ये माइंड ऑब्जेक्टिव है आपके पास? सर, ये हमारा जैसा ग्राम पंचायत, हमारा जितने भी आते हैं 4 ग्राम पंचायत आते हैं हमारे पास, वहाँ पर हमारे पास सीसी रोड की व्यवस्था कम है और थोड़ा पानी का व्यवस्था कम है और थोड़ा हमारे पास गवर्नमेंट स्कूल का ज़रूरत है जो गर्ल्स के लिए होता है. तो मेरा उद्देश्य यही रहेगा कि गर्ल्स मैक्सिमम जो गर्ल्स का जो एजुकेशन लेवल हमारे पास है, अवेयरनेस कम है, उसको अपग्रेड करके एजुकेशन का सुविधा, उनको सेफ्टी देना फर्स्ट प्रेफरेंस हमारा एजुकेशन रहेगा. हर ग्राम पंचायत में एक लाइब्रेरी, उसका साथ में एक एजुकेशन बिल्डिंग और एक हॉस्टल बिल्डिंग. आज हमारे पास अगर आप पूछते हैं क्या कम है, तो मैं बोलता हूँ कि हॉस्टल का कमी है हमारे पास, एक हॉस्टल का व्यवस्था हमको करके देना है. ओके सर, अभी लास्ट क्वेश्चन ये रहेगा कि आने वाले चुनाव को लेके आपकी जो जड़पी कॉन्स्टिट्यूएंसी है उसमें लोगों को क्या अपील करना चाहेंगे आप हमारे सोशल मीडिया के जरिए से? सर, मैं मेरे लोगों से नम एल्ला जनरिगे नम कॉन्स्टिट्यूएंसी मैं ये कहता हूँ कि आप लोग मेरा साथ दीजिए, मेरा हाथ मजबूत कीजिए. हर कॉन्स्टिट्यूएंसी में एक कॉमन आदमी के बीच में और एक वर्कर के बीच में, वर्कर बोले तो जो पॉलिटिकल लीडर जो वर्क करता है ना, उसका बीच में जेडपी कैंडिडेट इज द इम्पोर्टेंट रोल. आप अगर जेडपी कैंडिडेट अगर आप रहेंगे, आप
को बात करने के लिए, आपको एड्रेस करने के लिए एक लीडरशिप मिलेगा आपको। वो आपका मैसेज क्या है अपर हैंड पे फॉरवर्ड कर सकता है, एमएलए को अप्रोच कर सकता है, मिनिस्टर को अप्रोच कर सकता है। आपका काम आसान हो जाएगा और कंपलसरी इम्प्लीमेंट भी हो जाएगा। ये दोनों के लिए बेनिफिट है, एक पॉलिटिकल पार्टी के लिए भी बेनिफिट है, एक वर्कर के लिए भी बेनिफिट है। ZP कैंडिडेट प्लेस द मेजर रोल एज ए ब्रिज बिटवीन द वर्कर एंड द वर्किंग अथॉरिटी। ओके सर, अभी तक हमारे साथ जुड़े रहने के लिए और थैंक यू फॉर गिविंग योर वैल्यूएबल टाइम विद अस। ओके थैंक यू सो मच। ओके थैंक यू सो मच सर, धन्यवाद सर, तुम्हें धन्यवाद। ತಾವು ನೋಡಿದ್ರಲ್ಲ ವೀಕ್ಷಕರೇ, ಮುಂಬರುವ ಜಿಲ್ಲಾ ಪಂಚಾಯತಿ ಚುನಾವಣೆ ರಾಷ್ಟ್ರೀಯ ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ಪಕ್ಷದ ಪ್ರಬಲ ಟಿಕೆಟ್ ಆಕಾಂಕ್ಷಿ ಆದಂತಹ ಮಾನ್ಯ ಮುಜಾಹಿದ್ ಹುಸೇನ್ ಸರ್ ಇವರ ಮಾತುಗಳನ್ನು, ಇವರ ಬಗ್ಗೆ ಇನ್ನೂ ಹೆಚ್ಚಿನ ಮಾಹಿತಿಗಾಗಿ ಹಿಂದೆ ಲಾಗಿನ್ ಆಗಿ www.politiciansinindia.com। ಜೈ ಹಿಂದ್ ಜೈ ಕರ್ನಾಟಕ। ನಮಸ್ಕಾರ ಎಲ್ಲರಿಗೂ, ನನ್ನ ಹೆಸರು ದೇವರಾಜ್ ಮನ್ನೂರಾಟ್ಕ ಅಂತ ಹೇಳಿ, ನಾನು ತರಿತಾಂಡಲಿಂದ ಶಿವಾನಗರ ಗ್ರಾಮ ವಾರ್ಡ್ ಅಂತ ಆಯ್ಕೆಯಾಗಿ ಜನಪ್ರತಿನಿಧಿಯಾಗಿ ಮಕ್ಕಳು ಗ್ರಾಮ ಪಂಚಾಯತಿಗೆ ಸದಸ್ಯರಾಗಿ ಆಯ್ಕೆಯಾಗಿರುತ್ತೇನೆ। ಈ ಒಂದು ವೇಳೆ ಈಗ ಮುಂಬರುವ ಜಿಲ್ಲಾ ಪಂಚಾಯತಿ ಚುನಾವಣೆಯಲ್ಲಿ ಒಂದು ವೇಳೆ ಬಿಸಿ ಅಲ್ಪಸಂಖ್ಯಾತರಿಗೆ ಏನಪ್ಪ ಹಂಚಿಕೆ ಮಾಡುವುದು, ಟಿಕೆಟ್ ಹಂಚಿಕೆ ಮಾಡುವುದು, ಕ್ಯಾಟಗಿರಿ ಮಾಡುವುದು ಅಲ್ಲಿ ಅದು ಸರ್ಕಾರಕ್ಕೆ ಬಿಟ್ಟ ವಿಷಯ। ಒಂದು ವೇಳೆ ಬಂತಪ್ಪ ಬಿಸಿ ಅಲ್ಪಸಂಖ್ಯಾತರಿಗೆ ಅಂತಂದರೆ, ನಮ್ಮ ಹೆಡ್ಕ್ವಾರ್ಟರ್ನಿಂದ ನಮ್ಮ ಮುಜಾಹಿದ್ ಹುಸೇನ್ ಅವರಿಗೆ, ಅವರು ತುಂಬ ಪ್ರಬಲ ಸುಮಾರು ವರ್ಷಗಳಿಂದ ಸಾಮಾಜಿಕ ಮತ್ತು ರಾಜಕೀಯ ಕಾರ್ಯಗಳಲ್ಲಿ ಚಟುವಟಿಕೆಗಳಲ್ಲಿ ತೊಡಗಿದ್ದಾರೆ। ಅವರು ಕೂಡ ಪ್ರಬಲ ಜಿಲ್ಲಾ ಪಂಚಾಯತಿ ಆಕಾಂಕ್ಷಿಯಾಗಿದ್ದಾರೆ। ಒಂದು ವೇಳೆ ಏನಪ್ಪ ಅಂದರೆ, ನಾವು ಒಂದು ವೇಳೆ ಅವರಿಗೆ ಆಯಿತು ಟಿಕೆಟ್ ಸಿಕ್ಕಿದಪ್ಪ ಅಂದರೆ, ನಾವೆಲ್ಲ ನಮ್ಮ ಕಾಂಗ್ರೆಸ್ ಪಕ್ಷದ ವತಿಯಿಂದ ಅವರಿಗೆ ಟಿಕೆಟ್ ಸಿಕ್ಕರೆ, ನಾವೆಲ್ಲ ಸೇರಿ ನಮ್ಮ ಗ್ರಾಮ ಪಂಚಾಯತಿ ಸದಸ್ಯರೆಲ್ಲ ಸೇರಿ ನಮ್ಮ ಎಲ್ಲ ವರ್ಗದವರು ಸೇರಿ ನಾವು ಅವರನ್ನು ನಾವು ಪ್ರಾಮಾಣಿಕವಾಗಿ ಅವರಿಗೆ ಗೆಲ್ಲಿಸುವಂಥ ಕೆಲಸವನ್ನು ನಾವು ಮಾಡ್ತೀವಿ ಅಂತೇಳಿ, ಈ ಮೂಲಕ ನಾನು ಅವರಿಗೆ ಬೆಂಬಲ ಮಾಡುತ್ತೇನೆ ಅಂತೇಳಿ ನಮ್ಮ ಎಲ್ಲ ಸದಸ್ಯರ ಪರವಾಗಿ ಮತ್ತು ನಮ್ಮ ಎಲ್ಲ ಬಂಕೂರು ಪಂಚಾಯಿತಿ ವತಿಯಿಂದ ನಾನು ಈ ಪ್ರಾಮಾಣಿಕವಾಗಿ ಸೇವೆ ಸಲ್ಲಿಸ್ತೇವೆ ಅಂತೇಳಿ ಈ ಮಾತನ್ನು ಹೇಳೋದಕ್ಕೆ ನಾನು ಇಷ್ಟಪಡ್ತೇನೆ। ಇಷ್ಟೇಳಿ ನನ್ನ ಮಾತನ್ನು ಮುಗಿಸ್ತೇನೆ।